Good morning, children. As we were discussing about the class 9th economics, the chapter, the story of village Palampur. This is the part 3rd of the lecture. So let's start to today's class. So last day we discussed about how to increase the production on same piece of land. जिसमें मैंने बताया था द फर्स्ट मैथड इज मल्टीपल क्रॉपिंग. एक ही लैंड पर हम मल्टीपल क्रॉपिंग करके प्रोडक्शन इंक्रीज कर सकते हैं, राइट. देन सेकेंड मैथड इज प्रॉपर इरीगेशन फैसिलिटी. इफ वी प्रोवाइड प्रॉपर इरीगेशन फैसिलिटी टू द फार्मर देन वी कैन इंक्रीज. एंड द थर्ड वन इज यूज ऑफ मॉडर्न टेक्नोलॉजी. एंड टूडे वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट दैट during the time of 1960 and 1970, that means last almost near by 1970s, what happened that in India the production of crops increased substantially, right? It increased in very higher amount. What was the reason? This sudden increase in the production of crops is called as green revolution. ठीक है. सो 1970 में जो क्रॉप्स का प्रोडक्शन काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया, इसको हम क्या बोलते हैं? ग्रीन रेवोल्यूशन बोलते हैं, राइट. सो लेट्स अंडरस्टैंड अबाउट दिस ग्रीन रेवोल्यूशन. ओके, सो लुक एट हियर, देर आर टू पिक्चर्स गिवेन हियर, यू कैन लुक एट इट. दैट This is the modern farming method. ये जो भी आप देख रहे हो सामने स्क्रीन पर, ये सारे मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स हैं, राइट. आज के समय में आप ये देख सकते हो, राइट. ऑल्दो यू विल नॉट सॉ दिस ड्यूरिंग द टाइम ऑफ 1970, लेकिन आज के समय में ये सारी चीज अवेलेबल है, राइट. सो लुक एट हियर, दिस इज फार्म मशीनरीज. ट्रैक्टर यूज किया जा रहा है फॉर sowing the crops. Then the farmer use fertilizer, farmer use HYV seeds, right. They use different methods of irrigation, right. Pesticides they use, diesel they use, right, for a different purpose. Borewell mein ek generator hota hai, generator mein electricity generate karne ke liye they use diesel, right. So this is the modern farming method, right. So the second data is showing that although the cultivated area, that means जितने area पे crops का cultivation किया जा रहा था वो बहुत ज्यादा नहीं बढ़ा, लेकिन हमारा जो crops का production है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया. Take an example, यहाँ पर देखो data दिया हुआ है. In 1950 cultivated area was 120 million hectare and in 2012 it was 155 million hectare. Kitna ka difference aaya? 35 million hectare, right. So almost kitna percent increase hua? It is approximately you can say a almost 20 to 25% increase hua hai in the land area, right. Cultivation area jo hai wo kitna increase hua? 25%. But if you look at the crop production in today's world, this crop production increased approximately 1.5 times to 2 times of crop production which happened during the time of 1950s. Abhi lagbhag 2 se 3 guna, you can say even 2 times crops production is more comparison to the 1950. So how it happened? It happened because of all this modern technology. So basically green revolution came in 1970 because of this. Main reason behind it was HYV seeds. So why this HYV seeds is very much important? Because these type of seeds are genetically modified. ठीक है, जो seeds हैं उसके gene में modification किया गया so that these HYV seeds can be resistant to the pest. ठीक है, and it can produce more crops. ठीक है, सो एच वाई वी सीड्स का जो जो हमारे कंट्री में आया था वो लेके आए थे एम एस स्वामीनाथन.
So he is also called as the father of Green Revolution, right? So M.S. Swaminathan is known as father of Green Revolution. And this Green Revolution, as I already told you, that it came during the time of 1960 to 1970. Okay, so what happened because of Green Revolution? What was the impact of Green Revolution on India? So the first and the foremost important impact of Green Revolution on India was increase in the yields of crop. What is the meaning of yield? Yield means crops produced per unit of land. That means कि अगर एक हेक्टेयर लैंड है, इस एक वन हेक्टेयर लैंड में कितना क्रॉप का प्रोडक्शन हुआ, दैट इज कॉल्ड एज यील्ड. टेक एन एग्जांपल कि ड्यूरिंग द टाइम ऑफ 1950, इन 1950 फ्रॉम वन हेक्टेयर ऑफ लैंड वन पर्सन इज प्रोड्यूसिंग, टेक एन एग्जांपल 100 केजी ऑफ राइस. बट इन 2020 नाउ वन फार्मर कैन प्रोड्यूस 200 kg of rice from 1 hectare of land. So the yield of this land increased. The same piece of land, yahi land pehle kitna de raha tha, 100 kg rice de raha tha, lekin abhi kitna de raha hai, 200 kg rice. So the yielding capacity of land is increased. Why? Because of the HYV seeds and modern technology. Okay. Because of this Green Revolution, India become a self-sufficient in terms of food grains. Right? Do you know that during the time of 1965, right, जब हमारे कंट्री में ऑलमोस्ट ग्रीन रेवोल्यूशन आने ही वाला था, एट दैट टाइम वी हैड टू इम्पोर्ट फूड ग्रेन फ्रॉम यूएसए. हमें दूसरी कंट्री से क्रॉप्स मंगाने पड़े थे. राइट? कैन यू इमेजिन अ सिचुएशन कि हमें फूड के लिए दूसरे कंट्री पर डिपेंड होना पड़ा था. बट आफ्टर ग्रीन रेवोल्यूशन व्हाट हैपेंड, we have enough stock of food grains. हमारे पास काफी ज्यादा food grains है. ठीक है? So India become a self-sufficient country, that we now we don't need food grains from other country. Right? The third thing is most of the people at that time living in India were farmers, and you know the condition of farmer. Farmers always tend to poor. ठीक है? Farmers, आप देखो आसपास भी फार्मर्स देखो, ऑलमोस्ट मोस्ट ऑफ द फार्मर्स आर पुअर. राइट? सो इस ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से क्या हुआ, द प्रोडक्शन वाज इंक्रीज्ड. जब प्रोडक्शन इंक्रीज होगा, क्रॉप्स ज्यादा होंगे, तो वो क्या करेगा, फार्मर खुद खाने के साथ साथ दूसरे को सेल भी कर पाएगा. बिकॉज ऑफ दैट द इनकम ऑफ फार्मर वॉज इंक्रीज्ड. राइट? एंड अपार्ट फ्रॉम दिस, इट ऑल्सो लीड्स टू द रिडक्शन इन द फूड प्राइस. रिडक्शन इन द फूड प्राइस मीन्स जो फूड प्राइस थे उस समय वो कम हो गए. क्यों? बिकॉज ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन. राइट? सो दीज आर द इम्पैक्ट ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन. राइट? कमिंग टू द नेक्स्ट, लिमिटेशंस क्या है ग्रीन रेवोल्यूशन के. देखो लिमिटेशंस मतलब यू कैन से कि ग्रीन रेवोल्यूशन का इम्पैक्ट कहाँ तक पहुंच पाया, किसको इसका बेनिफिट मिला और किसको नहीं मिला. राइट? सो द बेनिफिट्स ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन वाज लिमिटेड ओनली टू द बिग फार्मर. ठीक है? एज यू नो दैट दिस, इन दिस ग्रीन रेवोल्यूशन वी रिक्वायर डिफरेंट थिंग्स लाइक HYV सीड्स. राइट? देन वी रिक्वायर मोर अमाउंट ऑफ वाटर, पेस्टिसाइड चाहिए. ये सारी चीजों को खरीदने के लिए पैसे चाहिए. ठीक है? और पैसे स्मॉल फार्मर्स के पास नहीं होते थे. इट वॉज विथ बिग फार्मर्स, दैट्स वाई मोस्टली बिकॉज ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन द बिग फार्मर्स वर बेनिफिटेड. नेक्स्ट इज दिस ग्रीन रेवोल्यूशन ओनली बेनिफिटेड द रीजन ऑफ पंजाब, हरियाणा एंड वेस्टर्न उत्तर प्रदेश. वाई? बिकॉज इन दिस रीजन mostly there was a fertile plain, water facility अच्छे से available था, कई सारे rivers थे. right?
और यहाँ पर जो फार्मर्स होते थे दे आर बिग फार्मर्स. इवन नाउ ऑल्सो इफ यू गो टू हरियाणा एंड पंजाब रीजन यू विल फाइंड दैट देर आर लॉट्स ऑफ बिग फार्मर्स हु आर प्रोड्यूसिंग द क्रॉप्स राइट. दे आर कंज्यूमिंग इट एज वेल एज दे आर एबल टू सेल द सरप्लस क्रॉप इन टू द मार्केट राइट. नेक्स्ट इज डिक्रीज लेवल ऑफ ग्राउंड वाटर. डू यू नो दैट बिकॉज ऑफ दिस ग्रीन रेवोल्यूशन व्हाट हैपेंड मोस्ट ऑफ द फार्मर एक्सट्रैक्टेड द वाटर फ्रॉम ग्राउंड. ठीक है, हमारा जो ग्राउंड वाटर है उसको एक्सट्रैक्ट किया विद द हेल्प ऑफ बोरवेल और इसकी वजह से क्या हुआ जो हमारा ग्राउंड लेवल है वो काफी ज्यादा कम हो गया राइट. देन फर्टिलिटी ऑफ सॉइल वॉज डिक्रीज राइट. देखो जब भी हम लैंड के ऊपर केमिकल फर्टिलाइजर डालते हैं केमिकल फर्टिलाइजर क्या करता है इट इंक्रीज द फर्टिलिटी ऑफ सॉइल फॉर टेम्पररी पीरियड. ठीक है, 5 महीने 6 महीने के लिए सॉइल का जो फर्टिलिटी है इसको इंक्रीज कर देता है लेकिन बाद में इसका जो फर्टिलिटी है वो क्या हो जाता है काफी ज्यादा कम हो जाता है. सो बिकॉज ऑफ हैवी यूज ऑफ केमिकल फर्टिलाइजर व्हाट हैपेंड द क्वालिटी ऑफ सॉइल वॉज डिक्रीज्ड बिकॉज ऑफ दिस केमिकल फर्टिलाइजर राइट. अपार्ट फ्रॉम दिस डू यू नो दैट whenever one field right having certain chemical fertilizer on the surface whenever rainfall happened jab bhi rainfall hota hai to ye pani ke sath ye sara chemical fertilizer run off hote hue kahan pahunch jati hai river mein pahunch jati hai and it also cause the great danger to river because it act as a pollutants to the river. रिवर का जो वाटर होता है वो काफी ज्यादा गंदा हो जाता है. वहां पर जो एक्वेटिक एनिमल्स हैं दे आर ऑल्सो सफरिंग बिकॉज ऑफ दिस केमिकल फर्टिलाइजर्स. सो दीज आर द लिमिटेशंस ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन राइट. सो रेस्ट ऑफ द कॉन्सेप्ट वी विल डिस्कस टुमारो. थैंक यू.